ये जो आप हरा भरा सा पौधा देख रहे हैं ना, ये चंपा का पौधा है और मैंने इसे कटिंग से तैयार किया है। और ये पिंक वाली वैरायटी है चंपा की। तो मैंने इसे लगाया था लगभग, ये जून की बात है, 13 जून के आसपास, 12-13 जून को लगाया था मैंने इसे। तो इस हिसाब से लगभग 2.5 महीने का हो गया है। तो देखिए 2.5 महीने में कितनी अच्छी रूट बन गई है इसकी। रूट मतलब डेवलप हो गई हैं अच्छे से, एकदम वाइट कलर की और हेल्दी सी। और ये पहचान भी होती है एक अच्छे पौधे की, अगर उसकी रूट वाइट है तो। और ये भी अच्छा ही है कि एक ट्रांसपेरेंट ग्लास में लगा हुआ है। अगर ये कलरफुल पॉट में होता तो रूट ना ही मैं देख सकती थी और ना ही आपको दिखा पाती।